सफर अलफाज जो आपने इतना खूबसूरत मंच महंतम कलागरों के साथ ने मुझे खड़े होने का मौका दिया है और मैं आप लोगों को बता दूँ कि मैं छोटे-छोटे सफर नामे लिखता हूं आप लोग तयार हैं हमारे साथ एक सफर पर चलने के लिए हम एने इश्क किया है तबायत से हम एने इश्क किया है तबायत से इसमें हरज ही क्या है हम एने इश्क किया है तबायत से इसमें हरज ही क्या है इश्क हमारा है, माना के दुबारा है, इसमें जमाने की गरजी क्या है? हम एने इश्क किया है एक तवायक से. ईश्क के देवारों में आया हूं लडख़ाते हुए जमों को पकड़ कर ये शरीफों की महरवानी है. ये शरीफों की महरवानी है आओ ना, एक हलका से बनाओ ना, सबरकर सुनाता हूँ, बड़ी लंबी कहानी है सवर कर सुनाता हूँ बड़ी लंबी कहानी है कहानी कुछ इस तरह से है हम एक गाउ में रहते थे उनका भी बही बसे रहा था हम एक गाउ में रहते थे उनका भी बही बसे रहा था वो लड़की जमीदार की थी मैं एक किसान का बेटा था वो लड़की जमीदार की थी मैं एक किसान का बेटा था अलहड कमसिन वो सत्रा की मैं नौ जवान बाका सा था अलहड कमसिन वो सत्रा की मैं नौ जवान बाका सा था वो उठती सागर की लहरों पी वो उठती सागर की लहरों सी मुझपरना जोर हमारा था मुझपरना जोर हमारा था खुदा की पाक नजरों की उस पे कुछ खास इनायत थी खुदा की पाक नजरों की उस पे कुछ खास इनायत थी अरे इनसान के जामे में वोयारों पूरी कयामत थी हरे इनसान के जामें वो यारो पूरी क्यामत थी हुस्न ऐसा के हर किसी की हस्रते जवान हो जाए हुस्न ऐसा के हर किसी की हस्रते जवान हो जाए इलतिजा खुदा से सब की थी उसकी महबत हमारे नाम हो जाए कि उसकी महबत हमारे नाम हो जाए और उसकी तारीफ में कुछ पुराने सफर नामे से बोलना चाहूंगा कि बनाया होगा लोगों को फुरसत से खुदा ने उसको बनाने में एक उम्र लगाई होगी बो संग मर्मर की मूरत सस्जिस्म किसी रंगी स्राप सी वो सुर्खोंटों की लाली तुमें गया लगता है वो रातों रात आई होगी एक तरफ बेसुमार आशिकों की जमात में उसने मुझ पर अपना नजरे करम फर्माया जीत ली पहले बाजी हमने महबत की जब उसकी जुमाबे मेरा नाम आया शायराना लबसों में मैंने कह डाला एक दिन के इश्क हो गया है तुमसे अब क्या किया जाए रोक लें खुद को इसी दहलीज पे यहोने दिया जाए यहोने दिया जाए कहती है क्या जरूरी है क्या जरूरी है महबत को लफजों में बया करना क्या जरूरी है महबत को लफजों में बया करना सीधा आगोस में आओना सीधा आगोस में आओ ना क्यों जाया करते हो इस रुभानी रात को बातों में मुझसे लिप्टो अधूरी हूँ मुकम्मल बनाओ ना सरम ने वड़ी बेफिक्र बेपरबाह नजाकस से मुझको कतल कर डाला मरी जे इसक में एक अरसे सता अब तो बीमार को उसने ला इलाज कर डाला बड़े नाजो नखरों से लबों पर लव रखकर महबत का शबूत उसने देडाला यूं आगोस में उसने भर डाला समेटा पहलू में सरम ने मुझको हम दोनों हद से पार हो समेटा सनम ने मुझको पहलू में हम दोनों हद से पार हुए सनम मुझ पर बरसे मैं सनम पर बरसा ये हाथ से उस राथ कई कई बार हुए इस मुकमल दोनों का हर दुख दर्द हमारा था वो भी मेरी दीवानी थी मैं पहले से ही राजा था बड़ी चंचल सोख हसीना थी, हम रोज बफाएं लेते थे, चूड़ी, कंगन, बिंदी, जुमके, जुड़ा, सब देते हैं, हम रोज बलाएं लेते हैं, मैं खाना आखों में लेकर, वो मुझसे मिलने आया करती थी, पीने का कोई शौक न था, वो हर रोज बिलाया करती थी कहां छुटते हैं इश्क महबत के ये किस्से, ये किस्सा भी एक दिन आम हुआ, जो प्यार अभी छुट छुट कर था, वो गली गली बदनाम हुआ, वो गली गली बदनाम हुआ, साज से शुरू हुई जुदा करने की ये तो एक दिन होना था, ये मुझरिम भी जन्नत जाएगा, बेवात परिंदा साखों का, इतनी हिम्मत चांद इसे मिल जाएगा, ये भी आशिक कहलाएगा, ये भी आशिक कहलाएगा, हाजी है जो मस्जिद जाएगा, लगा कचहरी, सुना फैसला, इसको तो एक दिन रोना ही था, तो भाई कचहरी लगती है, फैसला सुना जाता है उनका, कि इकठा हुआ गाओ मेरा उस चौपाल पर जहां फैसला होना था जीतेगा जमीदार कोई या इश्क मुकमल होना था गुरूर इश्क का सीने में अब मैं भी एकदम बागी था सोचा क्या कर लेगा ये जमीदार जम मेरा सनम ही राजी था महफिल बोली कि चलो देखते हैं महबत में मजा क्या है कि सहजादी तू ही बता ये तेरा कौन है आखिर तेरी रजा क्या है क्योंकि उसको पहले वला या लेडिज कम्स फर्स तो मौका दिया गया तो कहती है सहजादी बोली हसकर फिर प्यार है कोई खे लही इस सडक छाप से आशिक से मेरा कोई मेल नहीं अश्को से एकदम सराबोर अश्को से एकदम सराबोर महफिल में रुस्वा उस दिन था उसकी इस कारस्थानी से सव मौत मरा मैं उस दिन था कास के कास सच में मौत आ जाती उस दिन दफन हो जाता तो अच्छा था कास सच में मौत आ जाती उस दिन दफन हो जाता तो अच्छा था जो दर्ध सीने में लिए फिरता हूं खाख हो जाता तो अच्छा था उसकी जुल्फों को नागिन सा कहता था वो सच में एक साफ निकली पुराने वाले से कनेक्ट कर रहा हूँ पुराने सा पता वाले से कनेक्ट कर रहा हूँ कि उसकी जुल्फों को नागिन सा कहता था वो सच में एक साफ निकली अरे नागिन क्या डस्ती होगी यारो वो नागिन की भी बाप नहीं नागिन की भी बाप नहीं खैर चंद रोज बाद गाउ में बड़ी रौनक सी आई थी चंद रोज बाद गाउ में बड़ी रौनक सी आई थी एक हूख उठी थी फिर दिल में ये उसकी ही शहनाई थी ये उसकी ही शहनाई थी एक दिल उजड़ा एक दिल संबरा किसमत का खेल निराला था सहजादी मेरी खुष थी उस दिन साथ में पैसे वाला था क्या करता पागल सा मैं अब मेरा देश निकाला था अपनी विखरी जिंदगी कुछ चंद सिक्के खटे कर जेवो में मैंने डाला था जेवो में मैंने डाला था चाहता तो रुख जाता जट से उस गाओं में याद करिएगा कि चाहता तो रुख जाता जट से उस गाओं में पर पहले जैसे कोई बात न थी तूमी बताओ यारो कैसे रिटा वो कम वक्त ना मुराद उसरा सुख रात थे उसकी अपनी बिखरी जिंदगी और चंद सिकों से एक जाम मैंने खरीद ली जिसको बोलते हो ना तवायव जिसको बोलते हो ना तयाव उस दिन उसकी एक साम मैंने खरीद ली उस दिन उसकी एक साम मैंने खरीद ली फर्क, कि फर्क, मर्द औरत का था, उसका हाल मेरा हमसाया था, मतलब हम दोरों का एक ही हाल था, फर्क, मर्द औरत का था, उसका हाल मेरा हमसाया था, हाँ मालूम है, हर रात होती है उसकी इज़्जद दाओंपर, मैं भी लुटवा कर आया था, मैं भी लुटवा कर आया था कि इश्क माशूक के आगोश से बचकर इस कोठे तक चलाया था इश्क माशूक के आगोश से बचकर इस कोठे तक चलाया था फिर से पारों की गलियों में देवदास एक आया था फिर से पारों की गलियों में देवदास एक आया था अब उससे पूछा है तो वो कहता है कि आज खोले है मेरे लब तुने जो एक मुदस्समान है आयोस आज खोले है जो मेरे लब तुने जो एक मुदस्समान है जिसम ये भी बदलती है जिसम उसने भी बदले है जिसम ये भी बदलती है जिसम उसने भी बदले हैं बता दोनों में तवायफ को हुआ है हाँ मैंने इश्क किया है तवायफ से इसमें हरज ही क्या है हमाने इश्क किया है तवायफ से इसमें हरज ही क्या है इश्क हमारा है माना के दुबारा है इसमें जमाने की गरज क्या है इसमें जमाने की गरज क्य झाल झाल